आईपीएल फाइनल तो आज होके रहेगा, बारिश रुकावट नहीं लाएगी। जी हाँ दोस्तों, फिक्र ना करिएगा क्योंकि 30 मिनट में सूख जाएगा ग्राउंड। वीडियो में देखिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम की हाईटेक ड्रेनेज सिस्टम। जी हाँ, इसका विजुअल भी आप देख सकते हैं। बेंगलुरु पंजाब के बीच आज मंगलवार को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में आईपीएल की फाइनल जंग होनी है, लेकिन मौसम विभाग ने अहमदाबाद में हल्की बारिश की चेतावनी जारी की है। लेकिन 3 घंटे तक ये होने वाली बारिश बहुत ज्यादा नुकसान कर जाएगी। फिर भी आप चिंता मत करिएगा क्योंकि स्टेडियम में एक अनोखा कर्व्ड सिस्टम बनाया गया है, जिसके जरिए बारिश आने की स्थिति में भी पिच और मैदान पर कोई खास असर नहीं पड़ेगा। इसका विजुअल भी आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं किस प्रकार से ड्रेनेज सिस्टम बनेगा और पिच सूखी रहेगी, घास भी नहीं भीगेगा।